चिड़िया और बंदर की कहानी। एक हरे भरे पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी। उसने बड़ी मेहनत से अपना घोंसला बनाया था। बैकग्राउंड बर्ड साउंड्स, वेरियस बर्ड्स चर्पिंग इन द बैकग्राउंड। एक दिन तेज हवा चली और चिड़िया का घोंसला नीचे गिर गया। मेरा घोंसला, अब मैं कहाँ रहूंगी? अरे चिड़िया बहन, क्या हुआ? क्यों रो रही हो? मेरा घोंसला गिर गया। मत रो, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। मैं टहनियां लाता हूँ। बंदर जल्दी से टहनियां लाया और चिड़िया ने फिर से अपना घोंसला बना लिया। तब से चिड़िया और बंदर अच्छे दोस्त बन गए। हमेशा दूसरों की मदद करो ताकि जब तुम्हें मदद की जरूरत हो तो कोई तुम्हारी भी